आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक ऐसी रेसिपी, ये आपके लिए औषधि का काम करेगी, दवा का काम करेगी। आप इसे बच्चों से लेकर बूढ़ों तक खिला सकते हो। सिर्फ 2 चीज़ों से बनने वाली ये रेसिपी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले मैं गैस पे एक स्टैंड रख दूंगी जो हम रोटी वगैरह सेकते हैं। और यहाँ पे हमें क्या करना है, अदरक को थोड़ा सा बर्न कर लेना है। इसकी मैं 2 रेसिपी बनाने वाली हूँ, दूसरी रेसिपी भी अपलोड हो चुकी है। तो ये देखिए थोड़ा सा इसे हमें बर्न कर लेना है। हमें इसे थोड़ा थोड़ा ही सेकना है, ज़्यादा नहीं जलाना है। इसे अच्छी तरीके से आपको ऊपर से छिलका छील लेना है और इसे बारीक बारीक टुकड़ों में आपको कट कर लेना है। इसकी मैंने और एक रेसिपी बना रखी है, ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दी है। जो आपने अदरक को कट किया था उसका बारीक आपको पेस्ट बना लेना है। यहाँ पे आपको 1 कप पेस्ट और 4 कप यहाँ पे गुड़ को यूज़ करना है। ये रेसिपी के लिए आपको ये वाली क्वांटिटी यूज़ करनी है। देखिए गुड़ को भी मैंने ग्रेट कर लिया था। तो चलिए फ्रेंड, एक पैन में मैं ऐड करूँगी अदरक। अदरक को सिर्फ हमें 1 मिनट के लिए भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। तो देखिए यहाँ पे 1 मिनट के करीब हम अदरक को भून लेते हैं। तो चलिए अदरक तो यहाँ पे भून चुका है। यहाँ पे गुड़ भी हम ऐड कर लेते हैं। 1 कप अदरक के पेस्ट के लिए 4 कप आपको गुड़ लेना होगा। ये वाली क्वांटिटी बहुत ज़्यादा सही है ये वाली रेसिपी के लिए। तो इसे अच्छी तरीके से हमें मेल्ट कर लेना है और जब तक आपको पकाना है मैं आगे आपको बताऊँगी। तो ये देखिए अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है यहाँ पे गुड़। तो ये देखिए फ्रेंड पूरा मेल्ट हो चुका है। इसे अच्छी तरीके से आपको स्लो गैस पे ही इसे पकाना है ताकि इसके गुण बिल्कुल भी नष्ट ना हो। तो देखिए कितना गाढ़ा यहाँ पे हो चुका है। इसके लिए आप एक नॉनस्टिक पैन का ही यूज़ करें, नहीं तो क्या होगा दूसरी कढ़ाई में चिपक सकता है। तो आपको इतना पकाना है जितना कि रिबिन वाली कंसिस्टेंसी ना आ जाए हमारे मिक्सर में। तो देखिए जैसे रिबिन जैसे गिरने लगे नीचे उतना ही हमें पकाना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम मिक्सर को ठंडा कर लेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा होने देखिए फ्रेंड गाढ़ा यहाँ पे हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बटर पेपर पे ये वाला मिक्सर डाल देंगे। देखिए मैंने डाल दिया है। और इसे आपको 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ताकि अपने आप ही सेट हो जाए। सिर्फ 2 मिनट में यहाँ पे मैं एक पिज़्ज़ा कटर ले लूँगी और इसे मैं कट कर लूँगी, ऐसे निशान लगा लूँगी ताकि जब भी हम ये सूख जाए तो आराम से निकल सकें। तो ऐसे ही आपको कट लगा लेना है। तो देख सकते हो कितनी आसान रेसिपी है, सिर्फ 2 चीज़ों से बनने वाली। गुड़ बहुत अच्छा होता है सर्दी में यूज़ करना, इम्यूनिटी हमारी बिल्ड होती है और अदरक से भी हमारी इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होती है। तो इसे आपको सूखने रख देना है 1 घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए। तो ये देख सकते हो फ्रेंड अभी आपको हाथ नहीं लगाना है जब तक अच्छी तरीके से ये सूख न जाए। तो देख सकते हो ये सूख चुका है, अपने आप ये बटर पेपर को रिलीज़ कर देगा। तो देखिए आराम से हमारी ये वाली रेसिपी बन चुकी है। इसे आप रोज़ 2 से 3 खा सकते हो। सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही अच्छा फ़ायदा देगी, बच्चों से लेके बूढ़ों तक। ऐसे ही आप इसे 1-1 पीस कर सकते हो। देखिए आसान तरीके से ये अलग अलग हो जाएगी। और इसे आप एयरटाइट कंटेनर में भर के रख सकते हो और डेली आप 2 से 3 इसे यूज़ कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए मैं लाती रहती हूँ आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस। मेरी दूसरी भी रेसिपीज़ आप देख सकते हो। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में।